क्या खिलाए और क्या अवॉइड करे। अगर बेबी को कॉफ है तो सबसे इंपॉर्टेंट है हाइड्रेशन और सूदिंग फूड्स। बेस्ट फूड्स, मां का दूध या फॉर्मूला इम्यूनिटी बूस्ट करता है। वार्म वाटर 6 मंथ्स प्लस बेबीज के लिए। दाल का पनीर, वेजिटेबल सूप, सॉफ्ट मैश्ड फूड्स, बनाना, एप्पल प्यूरी, राइस पॉरेज, तुलसी अजवाइन का माइल्ड स्टीम सिर्फ डॉक्टर एडवाइस से। अवॉइड करें कोल्ड मिल्क और चिल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम और कोल्ड डिजर्ट्स, चॉकलेट और शुगरी फूड्स, पैकेज्ड जूसेस, फ्राइड और जंक फूड। इंपॉर्टेंट टिप्स, हनी 1 साल से छोटे बेबी को बिल्कुल ना दें। अगर कॉफ 3 से 5 दिन से ज्यादा चले, फीवर, फास्ट ब्रीदिंग, वीजिंग या फीडिंग में प्रॉब्लम हो, तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। शेयर करें और फॉलो करें फॉर मोर हेल्थ टिप्स एट इंटेलेक्टर।